टीम ने एक चीज़ देखी जो आज भी किसी पजल से कम नहीं है। उनके कैंप के ठीक बाहर एक जानवर का सर लटका हुआ था और उसके ऊपर बांस की तीरों से एक चेतावनी का चिन्ह बना हुआ था। कुछ लोगों ने तुरंत समझ लिया कि ये एक चेतावनी है, हमें यहाँ से तुरंत चला। लेकिन कैमरा टीम का जोश कुछ और ही था। वो दिखाना चाहते थे कि दुनिया भी इसको